सुरत पुणा विस्तारोदय इंडस्ट्रीज ना कारखाना पूर्व कारीगरी गुसीने होपीसना काच पर परिंगडफोड कर आतंक बचा કારીગરોને કામ નહીં કરવા દબાણ કરવા સાથે ધમકાવીને લાપા પણ માર્યા હતા અને દસ હજારથી વધુની લૂંટ પણ ચલાવી દોઢ વર્ષ પહેલા કારખાના માલિકે નોકરીમાંથી કાઢી મૂકવા બાબતની દાઝ રાખીને પૂર્વ કારીગર આ કારસ્તાન કર્યો હતો ત્યારબાદ ભાગી ગયા હતા પોલીસ દ્વારા આપેલા એક આરોપીને ઝડપી પાડવામાં આવ્યા હતા જ્યારે ફાયરિંગ કરનાર મુખ્ય આરોપી ભાગીને બિહારના ગયા શહેર ખાતે ભાગી ગયો હતો પણ આ પોલીસને બાકમી મળતા બિહારના ગયા ખાતે જીવના જોખમે આરોપીને પકડવા ગયા હતા દરમિયાન આરોપીને પકડી પાડ્યો હતો तारीख 5 छः दो हजार पच्चीस को पुणे पुलिस स्टेशन के विस्तार में भाग्योदय इंडस्ट्रीज प्लॉट नंबर थ्री फोर फर्स्ट फ्लोर में लूट विद फायरिंग का एक बनाव बना था इसमें कुकी विगत ऐसी है कि एक आदमी अनजान आदमी इस खाते में घुसता है और वहां अंदर से दरवाजा वहां का बंद करता है और ऑफिस के ऊपर ब्लैक राउंड फायरिंग करता है उसके बाद हवा में दो तीन राउंड और फायरिंग करता है वहां से सीसीटीवी तोड़ता है वहां के लोगों को गाली गलौज करता है धमकी देता है जान से मारने की और फिर वहां से जाके बाहर निकल के वो फरार हो जाता है आ, इस मामले की पूरी गंभीरता को देखते हुए हमने उस समय आर्म्स एक्ट और बी के तहत एफ दाखिल किया था और टीम तो उस दिन से ही कॉन्टीन्यूस वॉच पे थी और हमें टेक्निकल और ह्यूमन इंटेलिजेंस से ये पता चला कि ये जो आरोपी है वो किसी और तरीके से बिहार के किसी जिले से गया जिले से वहाँ से भी इसको धमकी धाक धमकी दे रहा है आरोपी को तो किसी और के फ़ोन से भी इसको जान से मारने की धमकी दे रहा है इसलिए हमने तुरंत एक टीम बिहार में रवाना किया और वहाँ वो टीम जाके दस दिन से ऊपर वहाँ पे स्टे किया उस टीम ने और लोगों से मिलके बात बात करके वहाँ पे लोकल सोर्सेज को डेवलप करके वहां से इस दिलीप सिंह उर्फ अर्जुन सिंह को जो कि उम्र छत्तीस भेलवा गांव हिसुआ पुलिस स्टेशन बिहार वहाँ लोकल पुलिस की भी मदद लेके वहाँ से गया गई टीम और गया में जाके इसको अरेस्ट किया गया और इसको यहाँ पे लाया गया और अभी फिलहाल ये पुलिस कस्टडी में है कैमरामैन सैनिल मीराणी साथे विशाल सेठा मानव प्रभा न्यूज सूरत हमारा वीडियो नी नवी नवी अपडेट मेलवा माटे सब्सक्राइब करो मानव प्रभा न्यूज चैनल ने बेल आइकन क्लिक करो लेटेस्ट वीडियोस सौथी पहला मेलवा माटे